अगर आपके सैमसंग मोबाइल में कोई भी साउंड नहीं आ रहा है और रिंगटोन में ये जो साउंड का ऑप्शन है वो भी सिलेक्ट नहीं हो रहा है, तो ऐसा प्रॉब्लम होने पे सॉल्व कैसे करेंगे? तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले तो आपको सेटिंग में आना है। उसके बाद एक्सेसिबिलिटी को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको हियरिंग एनहांसमेंट को सिलेक्ट करना है। उसके बाद ये जो म्यूट ऑल साउंड है इसको डीएक्टिवेट कर देना है।